प्रिय दर्शकों, नमस्कार। आपका हार्दिक स्वागत। मेरी पिछली वीडियो से आपको इतना तो पता चल ही गया होगा कि हमारे शरीर में सभी तत्व यानी अग्नि, पृथ्वी, वायु, जल और आकाश तत्व के असंतुलन से हमारे शरीर में वात, पित्त और कफ का संतुलन भी बिगड़ जाता है और हम बीमार पड़ जाते हैं। ये सब कुंडली में राशियों और ग्रहों की स्थिति के अनुसार ही होता है। आज मैं इस वीडियो में आपको यह बताऊंगा कि कौन सी राशियां किस दोष के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। देखिए, हमारे शरीर में जो भी रोग उत्पन्न होता है वह इन तीनों दोषों के कारण ही होता है, वात, पित्त और कफ। चौथा कोई दोष नहीं होता। मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आप स्वयं कैसे जान सकेंगे कि आपका शरीर पित्त प्रधान है, वायु प्रधान है, त्रिदोष प्रधान है या कफ प्रधान है। तो चलिए सबसे पहले हम पित्त दोष की राशियों के बारे में जानते हैं। देखिए, पित्त दोष के लिए 1 नंबर की मेष राशि, 5 नंबर की सिंह राशि और 9 नंबर की धनु राशि रिस्पॉन्सिबल होती है। ये तीनों राशियां पित्त दोष को उत्पन्न करने वाली होती है। वात यानी वायु विकार, इसके लिए 2 नंबर की वृष राशि, 6 नंबर की कन्या राशि और 10 नंबर की मकर राशि रिस्पॉन्सिबल होती है। त्रिदोष के लिए 3 नंबर की मिथुन राशि, 7 नंबर की तुला राशि और 11 नंबर की कुंभ राशि। ये तीनों राशियां त्रिदोष के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, यानी कि वात, पित्त और कफ, ये तीनों दोष त्रिदोष कहलाते हैं। कफ के लिए 4 नंबर की कर्क राशि, 8 नंबर की वृश्चिक राशि और 12 नंबर की मीन राशि। ये तीनों राशियां कफ दोष के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। इस तरह आप देखेंगे कि ये तीनों राशियां अग्नि तत्व राशियां हैं, ये तीनों पृथ्वी तत्व हैं, ये तीनों राशियां वायु तत्व हैं और ये तीनों राशियां जल तत्व निकल के आई। इन अग्नि, पृथ्वी, वायु और जल तत्व राशियों के बारे में मैंने आपको एक वीडियो के माध्यम से समझा रखी है। अग्नि तत्व राशियों से पित्त, पृथ्वी तत्व राशियों से वायु विकार, वायु तत्व राशियों से तीनों दोष यानी त्रिदोष और जल तत्व राशियों से कफ का विकार उत्पन्न होता है। अब मैं आपको यह बताऊंगा कि कोई व्यक्ति इन दोषों में से कौन से दोष से ज़्यादा प्रभावित हो सकता है। देखिए, लगन में यदि 1 नंबर की मेष राशि, 5 नंबर की सिंह राशि या 9 नंबर की धनु राशि, इन तीनों राशियों में से कोई भी एक राशि अंकित होगी तो वह पित्त प्रधान व्यक्ति होगा। उसके शरीर में गर्मी ज़्यादा होगी, उसको एसिडिटी इत्यादि की समस्या ज़्यादा रहेगी। या फिर आपकी राशि जहाँ चंद्रमा विराजित है, इन तीनों राशियों में से एक राशि है तो भी आप पित्त प्रधान व्यक्ति होंगे। ऐसे ही आपके लगन में या चंद्र राशि, इन 3 राशियों में से कोई भी एक है भी आप वात प्रधान व्यक्ति होंगे। आपके शरीर में वायु विकार होने की संभावना होगी। आगे चलिए त्रिदोष को ले लेते हैं। यदि आपका लगन मिथुन है, तुला है या कुंभ है या फिर आपकी राशि इन तीनों में से कोई एक राशि है तो आपके शरीर में इन तीनों दोषों के होने की संभावना है, जिसे हम त्रिदोष कहते हैं। यानी कि आप में पित्त, वात, कफ, इन तीनों दोषों के होने की संभावना है। कफ की बात करते हैं। कफ के लिए 4 नंबर की कर्क राशि, 8 नंबर की वृश्चिक राशि और 12 नंबर की मीन राशि, ये तीनों राशियां रिस्पॉन्सिबल होती हैं। जैसा कि मैंने पहले समझाया, लगन में कर्क राशि, वृश्चिक राशि या मीन राशि पड़ रही है या फिर इन तीनों में से आपकी कोई एक राशि बनती हो तो आप कफ प्रधान होंगे। आप में कफ रोग की समस्या रहेगी। अतः वात, पित्त और कफ का संतुलन हमें बनाए रखना होगा ताकि हम स्वस्थ रह सकें। कई बार समस्या ज़्यादा हो जाती है तो हम इनके रत्न इत्यादि धारण करवा के इन्हें संतुलित करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको इन वात, पित्त और कफ राशियों के बारे में समझ में आ गया होगा। मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।